दोस्तों इस वीडियो के अंदर एंड तक बने रहना, आखिर तक देखना। देखिए दोस्तों 3D प्रिंटर के द्वारा बनाया गया गैजेट है। तो आपको यह गैजेट कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना और आखिर तक बने रहना। देखिए दोस्तों इसमें छोटे साथ चेक कर दिया और इसमें लोहे के छड़े डाल दिए। तो देखिए दोस्तों क्या ड्राइव कमाल की मशीन है, 3D प्रिंटर द्वारा बनाई गई मशीन है। तो आपको ये मशीन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। क्या बात है, बच्चों के खेलने का बहुत ही बढ़िया खिलौना है।